Hello everyone, welcome to the class again. Dear students, in the last class we were talking about class 9 geography, the chapter Physical Features of India. Okay, and in that lecture I tried to make you understand about the geological evolution of Earth as well as India. So here in this very lectures we will be discussing about the major physical divisions of India, the major physiographic divisions of India. The physical features of India can be grouped under the following physiographic divisions. They are the Himalayan mountains, the northern plains, the peninsular plateau, the Indian deserts, the coastal plains and the islands group. That we have a little idea about all these physical features. But now in this lectures we will be discussing in a minute detail about the Himalayan mountain range. हम Himalayan mountain range के बारे में बात करेंगे. जैसे कि मैं पहले ही बता चुका हूँ कि ये Himalayan mountain किससे create हुआ था. तो मैं बताया था जब इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट में जब डाइवर्जेंट बाउंड्री क्रिएट हुआ था, एक प्लेट क्या हुआ, उसका एक हिस्सा व्हेन इट ड्रिफ्टेड टुवर्ड्स द नॉर्दर्न साइड एंड इट कोलाइड्स विद द यूरेशियन प्लेट एंड विद दैट व्हाट हैपेंड द पोर्शन बोथ द प्लेट्स कोलाइड विद ईच अदर एंड देयर वॉज क्रिएशन ऑफ हिमालयन माउंटेन दैट वी हैव डिस्कस इन द अर्लियर lecture. So here see about the Himalayan mountains, how important role does it play in case of India and how it is geographically important for the country. So dear students, here see the Himalayan mountains. The Himalayas geologically young and structurally old fold mountains stretch over northern borders of India. So dear student, you can see from the map, this is the Himalayan mountains, this is the Himalayan mountain. You can see from here, these all are the Himalayan mountain range that are located in the northern part of the country. यह है northern part of country में ये located हुआ है and it borders the northern part of the country. These mountain ranges run in a east-west direction from the Indus to Brahmaputra. The Himalaya represent the loftiest and one of the most rocked mountain barriers of the world. They form an arc which covers a distance of about 2400 kilometers. Their width varies from 400 kilometers in Kashmir to 150 kilometers in Arunachal Pradesh. One thing I must say, as I was telling you, you can also see in the map, India, the Himalaya mountain range borders the northern part of the country. And here you can easily see that it runs in a east and west direction or west or east direction mein ye run hua hai. And there are three mountain range in all. They run parallel to each other and it covers about 2400 kilometers from east to west. Kitna hai 2400 kilometers from Indus to Brahmaputra वैली. इधर ब्रह्मपुत्र है ना, तो कहाँ से कहाँ तक, इंडस से ब्रह्मपुत्र तक ये फैला हुआ है. आप जैसे कि आप इधर देख सकते हैं, ये ब्रह्मपुत्र है ना, कहाँ है ब्रह्मपुत्र, ये है आपका ब्रह्मपुत्र है, ये देखो ब्रह्मपुत्र है ये जिस, और इधर आपके इंडस है, इस जगह में आपका इंडस है, ये है इंडस एरिया, इधर से इंडस शुरू हुआ, ये देखो इंडस का कोर्स है, ये है ना इंडस रिवर का कोर्स है. एंड इसका द विथ ऑफ द माउंटेन रेंज वेरीज फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट. In Kashmir region, it is 400 kilometer width, whereas it is just 150 in Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh mein kitna hai?
सिर 150 है, ये देखो ये इतना बड़ा है, इधर जाके इतना छोटा हो गया है। ओके सो यू कैन सी इजीली हियर। और हमें और क्या बताया गया है, द हिमालयस रिप्रेजेंट द लॉफ्टीएस्ट एंड वन ऑफ द मोस्ट रॉक माउंटेन बैरियर्स ऑफ द वर्ल्ड। ये दुनिया का सबसे बड़ा बड़ा माउंटेन में से एक है, बड़ा बड़ा माउंटेन रेंजेस में से एक है, एंड वन ऑफ द मोस्ट रॉक्ड बैरियर्स ऑफ द वर्ल्ड, मोस्ट रॉक्ड बैरियर्स, एंड कि दिस इज क्वाइट इनएक्सेसिबल फॉर द अदर पीपल अदर कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड। ये इधर से पार होना बहुत मुश्किल है। ओके ये इतना तो बहुत विशाल है ही, और उसके साथ साथ ना बाहर के लोग आना भी बहुत मुश्किल है। एंड दी अल्टीट्यूडनल वेरिएशंस आर ग्रेटर इन द ईस्टर्न पार्ट ईस्टर्न हाफ देन दोज इन वेस्टर्न हाफ। द अल्टीट्यूडनल वेरिएशन आर ग्रेटर इन द ईस्टर्न हाफ देन दोज इन वेस्टर्न हाफ। ओके द हिमालय कंसिस्ट ऑफ थ्री पैरेलल रेंजेस इन लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट, ए नंबर ऑफ वैलीज लाई बिटवीन दीज रेंजेस। The northernmost range is known as Great or Inner Himalaya or Himadri. It is the most continuous range consisting of loftiest peaks with an average height of 6,000 meters and it contains all the prominent Himalayan peaks. तो बच्चों इसमें क्या बताया गया है कि देखिए बच्चों इसमें ये कहा गया है कि हिमालय कितना है ना, हिमालय हैज़ थ्री माउंटेन रेंज दैट रन पैरेलली फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट, तो ये तो है ही। ओके इसके साथ में ये लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन भी है इसका और लैटिट्यूडनल डिवीजन भी है। देखो बच्चों द इनर मोस्ट माउंटेन रेंज इज कॉल्ड ग्रेटर हिमालय और इसको इनर हिमालय भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, इनर हिमालय भी कहा जाता है। And it is the tallest mountain range among the three. ये तीनों में से ये सबसे ज़्यादा tall है. Okay. And it is endowed with the world highest peaks. बहुत सारे world के बड़े बड़े peaks इधर है. Okay. जो summit होता है, बहुत बड़ा बड़ा पीक है इसमें, इस माउंटेन रेंज में। कौन सा माउंटेन रेंज में ना, जो कि ग्रेटर हिमालय है उसमें बहुत बड़ा बड़ा रेंज है। और इट्स एवरेज हेट इज कितना है, इसका एवरेज हेट सिक्स कितना है इसका ना 6,000 इसका एवरेज हाइट है। ओके जितने भी बड़े बड़े पीक्स है उसको एवरेज कितना है 6,000 मीटर। आगे देखते हैं और क्या बताया गया इसके बारे में, ये आप देख सकते हैं इधर से क्लियर ही दिखा गया है, तीनों माउंटेन रेंज सही ढंग से दिखा गया है। द ग्रेटर हिमालय इन मोस्ट कंटिन्यूसली अकरिंग, देखो कंटिन्यूसली अकरिंग का मतलब देर इज नो इरेगुलरिटी। ओके कंटिन्यूस अकरिंग है और इरेगुलर है, इसमें से कुछ इरेगुलर है, देखो ये गैप है ये गैप है, तो इसको इरेगुलर कहा जाएगा। और जो कंटिन्यूसली गया है दैट इज कॉल कंटिन्यूस एर रेगुलर अकरिंग माउंटेन रेंज। बच्चों माउंटेन रेंज क्या होता है, माउंटेन क्या होता है, ए लाइन ऑफ माउंटेन्स इज कॉल्ड माउंटेन रेंज, ए लाइन और ए चेन ऑफ माउंटेन्स इज कॉल्ड माउंटेन रेंज, इसलिए इसको माउंटेन रेंज कहा जाता है। ओके सो देखते आगे, द फोल्ड माउंटेन्स ऑफ ग्रेट हिमालयस आर एसीमेट्रिकली इन नेचर, कैसे है वो एसीमेट्रिकली इन नेचर। द कोर पार्ट ऑफ दिस हिमालय इज कम्पोज ऑफ ग्रानाइट, इसका कोर पार्ट में कौन सा चीज़ है ना, ग्रानाइट है। इसके जो हिमालय के जो अंदर है वो ज़्यादातर के ग्रानाइट को लेके हुआ है। एंड इट इज पेरेनियली स्नो बाउंड, पेरेनियली यानी अकरिंग इन थ्री सीजन यानी कि सारे सीजन में, यानी अकरिंग इन थ्री सीजन का मतलब क्या है, हम लोग का इंडिया में कितने सीजन है, तीन सीजन है, तो अकरिंग इन थ्री सीजन का मतलब पेरिनियली कहा जाता है। स्नो बाउंड एंड ए नंबर ऑफ ग्लेशियर डिसेंड फ्रॉम दिस रेंज, और इस माउंटेन से बहुत सारे क्या आए हैं ना बहुत सारे ग्लेशियर्स जो कि दैट ग्रेजुअली टर्न इनटू
क्या बन गए हैं, ना रिवर्स बन गए हैं, क्या बन गए हैं, ना रिवर्स बन गए, जैसे कि गंगोत्री ग्लेशियर के बारे में सुने होंगे, है ना, जो कि हम गंगा बना है। आगे देखते हैं, तो यू कैन ऑल्सो डिसाइड वी आर टॉकिंग अबाउट द डिफरेंट माउंटेन रेंज ऑफ द वर्ल्ड, राइट। तो ये देखो बहुत सारे डिफरेंट माउंटेन रेंज ऑफ द वर्ल्ड, द फेमस माउंटेन रेंज ऑफ द वर्ल्ड दैट आर ऑल लोकेटेड इन द वेस्ट एशिया माउंटेन रेंज और हिमालय माउंटेन। ये देखो माउंट एवरेस्ट, कंचनजंगा, मकालू, धौलधरी, दिस ऑल आर फेमस ऑल ओवर द वर्ल्ड, दुनिया में ये बहुत फेमस है। ओके, इसके साथ साथ देखते हैं, द रेंज लाइंग टू द साउथ ऑफ हिमाद्री फॉर्म्स द मोस्ट रॉक्ड माउंटेन सिस्टम एंड इज नोन एट हिमाचल और लेसर हिमालय। देखो जो मिडिल वाला हिमालय है उसको लेसर हिमालय कहा जाता है। एंड द रेंजेस आर मेनली कंपोज्ड ऑफ हाईली कंप्रेस्ड एंड ऑल्टर्ड रॉक्स। किसके द्वारा हुआ है, कंप्रेस्ड एंड ऑल्टर्ड रॉक, परिवर्तित शिला, ओके, इसको कहा जाता है, और ये कंप्रेस्ड रॉक से बना है। द अल्टीट्यूड डिफर्स बिटवीन, कितना होता है, वेराइज बिटवीन 3700 टू 4500 मीटर्स एंड द एवरेज विथ ईच 50 किलोमीटर। देखो कितना डिफरेंट है, हम देखो आपके डिफरेंशिएशन में आता है, डिस्टिंग्विशन जो होता है, जो क्वेश्चन आता है उसमें भी आ सकता है, डिस्टिंग्विश बिटवीन द लेसर हिमालय एंड द इनर हिमालय, इसमें आप हो सकता है, जैसे कि वो 400 किलोमीटर का विथ था एंड वन साइड में वन ईस्टर्न साइड में 150 का था, ऐसे आप डिफरेंशिएट कर सकते हो। ओके, द अल्टीट्यूड वेराइज बिटवीन 3745 मीटर्स एंड द एवरेज विथ इज 50 किलोमीटर। वाइल द पीर पंजल, कौन कौन सा फेमस है इसमें, देखो वो पीर पंजल रेंज फॉर्म्स द लॉन्गेस्ट एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट रेंज, द धौलधर, द महाभारत रेंज आर द प्रोमिनेंट वन। इसमें कौन कौन सा है, पीर पंजल, धौलधर एंड महाभारत रेंजेस आर प्रोमिनेंट वन, इसमें बहुत फेमस ये माउंटेन रेंज है। किसमें है, ये आपके मिडिल हिमालय में है, ये है इनर है, ये है आपका लेसर बोलते हैं, मिडिल तो नहीं बोलते, लेसर और लास्ट वाला को आउटर बोलते हैं, शिवालिक बोलते हैं इसको, शिवालिक, इसको बोलते हैं हिमाचल, इसको बोलते हैं हिमाद्री। हिमाद्री का मतलब क्या है, एवर्ड ऑफ स्नो, ये ज़्यादातर के स्नो बाउंड होकर रहता है, इसके लिए हिमाद्री कहा जाता है। ओके, सो दिस रेंज कंसिस्ट ऑफ द फेमस वैली, काश्मीर वैली है, द कांगरा एंड कुल्लू वैली इन हिमाचल प्रदेश। दिस रेंज ऑल्सो वेल नोन फॉर इट्स हिल स्टेशन, इसमें बहुत सारे हिल स्टेशन है। देखो ये देखो कांगरा वैली, कुल्लू वैली हिमाचल प्रदेश, ये बहुत सारे वैली है और इसमें बहुत सारे फेमस हिल स्टेशन है। लोकेशन जैसे कि मुसरी है, नैनीताल है, रानीखेत, ओके, ये देखो दिया है इसमें, नो पॉइंट्स टू बी नोट आउट और फाइंड, इसमें दिया ये सारे माउंटेन रेंजेस, ये हिल स्टेशन, ये सारे इधर है। देखो बच्चों इधर एक वैली, एक जियोग्राफिकल है, भी दैट बताया गया है, एक जियोग्राफिकल टर्मिनोलॉजी, कोई कभी कभी पूछते हो ना टर्मिनोलॉजी क्या है, तो वैली का मतलब ये लो लैंड बिटवीन टू माउंटेन को क्या कहा जाता है, इसको वैली कहा जाता है, राइट। एंड देखते हैं आगे, तो ये गया मिडिल हिमालय और लेसर हिमालय, एंड फाइनल इट इज़ अबाउट द आउटर मोस्ट रेंज, द आउटर मोस्ट रेंज ऑफ हिमालय इज शिवालिक, दे एक्सटेंड ओवर ए विथ ऑफ 10 to 50 किलोमीटर एंड हैव ए अल्टीट्यूड वेराइंग 900 to 1100 मीटर, थोड़ा बहुत छोटा है ना। एंड दीज रेंजेस आर कंपोज्ड ऑफ अनकंसोलिडेटेड सेडिमेंट से बना है, ब्रॉट डाउन बाय रिवर्स फ्रॉम द मेन हिमालय रेंजेस लोकेटेड फर्दर नॉर्थ, एंड दीज वैलीज आर कवर्ड विद ग्रैवेल, दिस वैली आर कवर्ड विद ग्रैवेल और किससे लगे, एलुवियम, एंड द लॉन्गिट्यूडनल वैली लाइंग बिटवीन द लेसर हिमालय एंड द शिवालिक्स आर नोन एज डून्स, कहा जाता है इसको, डून्स कहा जाता है। इसमें जो फेमस है डेहराडून, ओके, डेहराडून है, कोटली डून है, पाटली डून है, ओके, सम ऑफ द वेल नॉन डून्स कहा जाता है। द लॉन्गिट्यूडनल वैली लाइंग बिटवीन द लेसर एंड शिवालिक के बीच जो है आपके ये है ना,
इसमें आपके ये दोनों के बीच जो है, इसमें ये जो वैली है, जो एरिया है, इसको डून्स कहा जाता है, क्योंकि ये लेसर है और ये आउटर है। ओके, शिवालिक, इसको शिवालिक बोलते हैं। ओके, हिमालय, ओके, लेसर हिमालय एंड शिवालिक आर नोन एज डून्स। ये था आपके लॉन्ग, ये था आपके लैटिट्यूडनल डिविजन्स, आपके जो लैटिट्यूडनल डिविजन हम इसको कह सकते हैं, जो होराइजोंटल डिविजन होता है उसको लैटिट्यूडनल डिविजन। अभी हम देखेंगे, वी कैन सी द लॉन्गिट्यूडनल डिविजन ऑफ द हिमालयन माउंटेन रेंज। ओके बच्चों, आगे देखते हैं। बिसाइज द लॉन्गिट्यूडनल डिविजन्स, बिसाइज द लॉन्गिट्यूडनल डिविजन, द हिमालय हैव बीन डिवाइडेड ऑन द बेसिस ऑफ रीजन फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट। वेस्ट टू ईस्ट, इसको हम लॉन्गिट्यूडनल डिविजन भी कह सकते हैं। ओके, दीज डिविजन्स हैव बीन डिमार्केटेड बाय रिवर्स, और वो रिवर वैलीज के द्वारा डिमार्केटेड हुआ है, यानी कि ये है मार्क किया गया है रिवर वैली के। फॉर एग्जाम्पल, द पार्ट ऑफ हिमालय लाइंग बिटवीन इंडस एंड सतलेज रिवर हैज़ बीन ट्रेडिशनली नॉन एज पंजाब हिमालय, बट इट इज़ ऑल्सो नॉन एज रीजनली काश्मीर एंड हिमाचल हिमालय फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट रेस्पेक्टिवली। ओके, द पार्ट हिमालय लाइंग बिटवीन सतलेज एंड काली नॉन एज कुमायन हिमालय एंड द काली एंड तिस्ता रिवर डिमार्केट द नेपाल हिमालय, the parts or parts lying between the Tista and the Hang rivers in known as Assam Himalaya, and there are regional names in these broad categories. इसके साथ साथ इनके बहुत सारे regional names भी है। So now we can see, we have four mountain range from the river Indus। ये देखो, इसमें दिया है आपके ना तीन तरह के, ये है आपके कुमायून आसाम एंड ये है आपके पंजाब हिमालय। ओके, ज़्यादातर के रीजनल इसको हिमाचल हिमालय भी कहा जाता है। ये है आपको कुमाऊन हिमालय। ओके, ये आपका हो गया नेपाल हिमालय, ये आपका हो गया आसाम हिमालय, क्या हो गया पंजाब, कुमाऊन, नेपाल एंड असम। ओके, तो ये था आपके लॉन्गिट्यूडनल डिविजन्स ऑफ द हिमालय माउंटेन रेंज, और वो रिवर के द्वारा डिमार्केटेड हुआ है। मैं रिवर का एक आपको वीडियो दे दूंगा, रिवर सिस्टम ऑफ इंडिया के, वो बाद में देखेंगे। ओके, द पार्ट ऑफ हिमालय लाइंग बिटवीन सतलेज एंड काली रिवर्स इन नॉन एज कुमायन हिमालय, द काली, ये सारे मैं बताया था। आगे देखते हैं, द ब्रह्मपुत्र, द ब्रह्मपुत्र मार्क्स द ईस्टर्न मोस्ट बाउंड्री ऑफ द हिमालय। जैसे कि मैं पहले से बताया था, ब्रह्मपुत्र है आपके ईस्टर्न, और इंडस है आपके कौन सा, इंडस है आपके, इंडस किसके है, इंडस आपका वेस्टर्न मोस्ट बाउंड्री। बियॉन्ड द दिहांगर्स द हिमालय बेंड शार्पली टू द साउथ एंड स्प्रेड अलोंग द ईस्टर्न बाउंड्री ऑफ इंडिया। दे आर नॉन एज पूर्वांचलर और द ईस्टर्न हिल्स एंड माउंटेन, दीज हिल्स रनिंग थ्रू द नॉर्दर्न ईस्टर्न स्टेट्स आर मोस्टली कंपोज ऑफ स्ट्रॉन्ग सैंड स्टोन्स व्हिच आर सेडिमेंटरी रॉक्स कवर्ड विद डेंस फॉरेस्ट, दे मोस्टली रन एज पैरेलल रेंज एंड वैलीज। द पूर्वांचलर कंप्राइजेस द पाटकाई हिल्स, द नागा हिल्स एंड मणिपुर हिल्स एंड मेजो हिल्स। Besides the four major type of physical divisions of the Himalaya itself, we also got to know about, ना हम और क्या देखे, ना हिमालय के और एक डिवीजन है जिसको हम पूर्वांचलोर कहते हैं, क्या कहते हैं उसको, ना पूर्वांचलोर कहा जाता है। इसमें मैं दिखा देता हूँ आपको, ये जो है दिहांग के बाद इट मूव सडनली, है ना, ये देखो इधर आपके, इसको हम कहते हैं पूर्वांचलो, और इसमें है मणिपुर हिल्स है। ओके, इसका बहुत सारे हिल्स है, ये इसको हम लोग पूर्वांचलो कहते हैं, क्या कहते हैं, द
पूर्वांचल और कहते हैं. सो डियर स्टूडेंट एंड दिस माउंटेन रेंज इज कंपोज्ड ऑफ सेडिमेंटरी रॉक. सेडिमेंटरी क्या होता है? जो सैंड होता है, पेबल्स होता है, ये सारे को लेके बना है. जैसे शिवालिक भी इससे ही बना है. ओके, ये सारे. सो दिस वॉज ऑल अबाउट द हिमालयन माउंटेन रेंज. एंड इन द नेक्स्ट लेक्चर्स वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट द नेक्स्ट फिजिकल डिविजन, दैट इज योर नॉर्दर्न प्लेन. सो होप यू अंडरस्टूड एंड वेर एवर एनी डाउट यू कैन आस्क मी. ओके एंड डू कमेंट मी वेर एवर एनी डाउट. ओके विदाउट हेजिटेशन यू कैन आस्क मी सो दैट आई कैन बेटर एक्सप्लेन यू. अच्छे से मैं समझाऊंगा. जो भी डाउट होगा मेरे को पूछते रहना. जितने अच्छे पूछोगे मैं उतना बेहतर कर पाऊंगा और मैं क्या कर रहा हूँ वो सारी चीज़ भी ध्यान से देख पाऊंगा. ओके एनीवे थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग.